सैलाबी रेला ज़ेर तामीर महमंद डैम में दाखिल, इंतज़ामिया हाई अलर्ट। केपी में सैलाबी सूरत हाल संगीन होने लगी। बिखरा पानी ज़ेर तामीर महमंद डैम की डाइवर्शन टनल्स में दाखिल हो गया है। तर्जुमान वपडा की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि दरियाए सवात में गैर मामूली सैलाबी सूरत हाल का सामना है, जिसके बाइस महमंद डैम प्रोजेक्ट पर तामीराती सरगर्मियाँ मुतासिर हो गई। तर्जुमान वपडा ने बताया कि दरियाए सवात में पानी के बहाव में मज़ीद इजाफा मुतवक्के है। प्रोजेक्ट इंतज़ामिया की जानिब से ज़ेर तमीर डैम की हिफाजती इक़दामात अमल में लाए गए हैं। महमंद डैम प्रोजेक्ट इंतज़ामिया मुस्तैदी से सूरत हाल का जायज़ा ले रही है और सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। वीडियो को लाइक करें और मज़ीद वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ।